गुड मॉर्निंग बच्चों। फिस हो गया। कुंभकर्ण के बाप है क्या ये? चलो सर के साथ प्रैंक करें। हाँ हाँ ठीक है, चलो जाओ। सर प्रिंसिपल सर आ गए। अरे अरे कौन कहाँ? मैं तो बच्चों को ये सिखा रहा था कि आंख बंद करके मन को शांत कैसे करते हैं। पर सर आप तो खर्राटा ले रहे थे। ए लड़की चुप, खर्राटे नहीं थे वो तो ज्ञान की गूंज थी। तुम बच्चों नहीं समझोगे, जाओ बाहर जाके मुर्गा बनो। ये सर कभी ना सुधरेगा। ये बुढ़ा तो पागल हो गया।